ये है J7 मॉल ऑफ चकवाल की ऑनगोइंग कंस्ट्रक्शन का डिटेल्ड व्यू। सबसे पहले आप कंस्ट्रक्शन साइट का ओवरऑल व्यू देख रहे हैं। यहाँ बेसमेंट 2 हाईलाइट किया गया है, जो स्पेशियस पार्किंग और स्मूथ व्हीकल मूवमेंट के लिए डिजाइन किया गया है। इसके बाद बेसमेंट 1 को हाईलाइट किया जा रहा है, जो एडिशनल पार्किंग कैपेसिटी प्रोवाइड करेगा। अब आप लोअर ग्राउंड फ्लोर देख रहे हैं, जो कमर्शियल एक्टिविटी और हाई फुटफॉल के लिए प्लान किया गया है। यहाँ पर कैप्सूल लिफ्ट की डेडिकेटेड लोकेशन हाईलाइट की जा रही है, जो मॉल को मॉडर्न और प्रीमियम वर्टिकल एक्सपीरियंस देगी। अब हम फ्लोर मैप पर मूव करते हैं, जहां कैश एंड कैरी के लिए एलोकेटेड स्पेस हाईलाइट की गई है और यहां आप देख सकते हैं कि कैश एंड कैरी इसी जगह पर डेवलप किया जाएगा। अब फ्लोर मैप पर वो एरिया हाईलाइट किया जा रहा है जहां सेंट्रल एट्रियम प्लान किया गया है। दोबारा कंस्ट्रक्शन साइट पर आते हुए ये वही जगह है जहां सेंट्रल एट्रियम डेवलप होगा, जो मॉल के इंटीरियर को ओपन, ब्राइट और वेलकमिंग बनाएगा। तो अब सोचिए मत, आज ही J7 मॉल ऑफ चकवाल विजिट करें, जहां आपके विजन को हकीकत बनाने के लिए J7 मॉल ऑफ चकवाल की काबिल और एक्सपीरियंस टीम हर कदम पर आपके साथ है। J7 मॉल ऑफ चकवाल, आपका मुस्तकबिल, हमारी जमानत।